Good afternoon to one and all present over here. Let me take the opportunity to introduce our next speaker for the day, Ms. Isha Pandit, Associate Vice President, HR at FASOS. Ma'am, may I have your permission to begin, please? Thank you, ma'am. Ma'am has completed her Bachelor's of Finance from Pune University and further her Master's in the Study of Human Resources and Personnel Management. Ma'am is currently working as Associate Vice President, HR at FASOS and was earlier associated with companies like Ola Cabs, Tech Mahindra, Markets and Markets, to name a few. Ma'am is known for her skills of fitting the right person at the right place. She is known to build a talent force with never-ending enthusiasm. She is also known for her skills performance management, engagement analytics, team management, talent management, to name a few. Also, a result-driven and an intelligent team player, but also an excellent perfectionist is what her colleagues describe her. With this, I request ma'am to kindly address the batch. So, okay, I'm Isha. Anyways, you got my introduction. Your dear friend has already introduced me, but still, I'm Isha. I am part of FASOS team. Most of you might have heard of FASOS as you are in Pune, or you might have ordered FASOS because our major customers are from your age group. So most of you know what FASOS is doing. Yeah. So I never made a plan of what exactly I'll be talking about, or what exactly I'll be saying, or would it be a presentation. I never planned it, so I thought let's go ideally with the flow. Okay, I would like to be a little interactive. Hope that is okay with everyone. Yes, ma'am. Okay, fine. So so how do we start with? So I was listening to the prayer which you guys were saying with all which had a lot of passion and dedication towards the institute and whatever you would be doing and learning in your life. So similarly at FASOS also we start off something like this every day. Okay, so thoda sa energy lane ke liye wo kare. Yes, chalega. Yes, ma'am. Okay, so all of you need to stand up and just follow me. Hum ek baar thoda practice kar lenge. And then हम अच्छे से flow में करेंगे. Good? Yes, tasty, tasty. Tasty, tasty. Fresh, fresh. That's by FASOS. Best, best. Best, best. Tasty, tasty. Tasty, tasty. Fresh, fresh. That's by FASOS. Best, best. Our aim? Change the game. Our aim? Change the game. Okay? So we generally start our day like this in the kitchen. Okay, so that hum sab logo ko thoda sa enthu mile, pura din hume delivery karni hai, khana banana hai, right? So hum is tarike se chalu karte hain, right? And hope thoda sa energy aayega and maybe mera jo bhi discussion hoga wo boring nahi hoga aap logo ke liye. Theek hai, chalo. Tasty, tasty. Fresh, fresh. That's by FASOS. Best, best. Tasty, tasty. Fresh, fresh. That's by FASOS. Best, best. Our aim? Change the game. Our aim? Change the game. Thank you. Hope thoda sa exercise hua, energy aya, loose ho gaye. Nahi? Haan? Okay. Theek hai. Fine. So I'll talk to you a little bit about FASOS. Okay, to start with, as I am part of the organization right now, and then slowly and steadily, how I came in, how I joined in, and possibly, from me doing an MBA or being a management graduate, not knowing what to do in life the way you guys are right now, kuch samajh mein nahi aata, kya karna hai, kya specialization lena hai, right? And then getting into HR and recruitment mein kaise aayi and all that stuff. Okay, so FASOS is one of the leading food tech companies in India. We are majorly into delivery. We are around 160 kitchens strong in India. We have around 15, we have our presence in 15 cities in India. Okay, we are around 2,900 employees strong. Okay, so majorly
we have our cloud kitchens all across. Has anyone heard of Behrooz Biryani? Behrooz Biryani? अच्छा एक है चलो ओवंस अच्छा और एक है ओके और एक है चलो has anyone heard of ओवन स्टोरी अच्छा वो मैडम बहुत ऑर्डर करती है शायद फासोस से सो यस वी हैव पीपल फॉर ओवन स्टोरी एज वेल सो यस सो ऑल टुगेदर जैसे एक फासोस एक ब्रांड है ठीक है ऐसे हमारे कुल मिला के चार पांच ब्रांड और भी है विच आर ओन्ड बाय फासोस एंड वी ट्राई टू मेक दैट इन अ क्लाउड किचन ठीक है सो क्लाउड किचन क्या होता है कि कोई ऐसा किचन जो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है कोई बिल्डिंग के अंदर है या कोई कोंटे में है और हमें पता नहीं है कि वहां पे किचन है ठीक है तो वी एज वी आर मेजरली इनटू डिलीवरी हमें ऐसे कोई रेस्टोरेंट बताने की जरूरत नहीं है राइट सो हमारे जो भी ब्रांड्स है व्हाटएवर ब्रांड्स वी हैव राइट नाउ ऑल आर प्रिपेयर्ड इन दीज क्लाउड किचन ओके सो इनिशियली व्हेन वी स्टार्टेड ऑफ वी हैड ओनली फासोस राइट फासोस इज मेजरली स्पेशलाइज्ड इन रैप राइस मोर इंडियनाइज्ड प्रोडक्ट ठीक है स्लोली एंड स्टेडीली वी रियलाइज दैट यार वी नीड सम इनोवेशन यार लोगों को बोर हो रहा है मतलब रोज तो रैप नहीं खा सकते रोज तो राइस नहीं खा सकते राइट तो थोड़ा सा कुछ अलग करने की जरूरत है और इनोवेशन लाने की जरूरत है ठीक है तो वी केम अप विद अ कॉन्सेप्ट वेर इन हम अलग अलग डिशेस बनाएंगे अलग अलग ब्रांड्स बनाएंगे बट हम उनको फासोस के अंडर नहीं रखेंगे उनको एक अलग से आइडेंटिटी होगा ठीक है देर वॉज अ रीजन बिहाइंड इट वाई वी डिड दैट ओके सो फॉर इंस्टेंस आपने कभी फासोस ऑर्डर किया ठीक है एंड अनफॉर्चुनेटली खराब एक्सपीरियंस हुआ आपको खाना अच्छा नहीं लगा ठीक है तो आपके दिमाग में एज अ कंज्यूमर क्या होगा कि यार यहां से मुझे ऑर्डर नहीं करना मेरा लास्ट एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था और तुम अपने फ्रेंड्स को भी बोलोगे कि यार मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था मुझे ऑर्डर नहीं करना राइट तो फिर अगर मैं बिरयानी लेके आती हूँ प्रीमियम क्वालिटी का बिरयानी जिसका कॉस्ट थोड़ा ज्यादा है इन जनरल आप कंपेयर करो मार्केट के हिसाब से तो क्या आप खरीदोगे एज अ कंज्यूमर हाँ या नहीं हाँ ठीक है और जब बोर हो रहा हो मुझे बोल देना मैं थोड़ा कुछ और बोल दूंगी ठीक है सो यस सो एज अ कंज्यूमर आप नहीं खरीदोगे राइट यू वॉन्ट बाय दैट प्रोडक्ट राइट सो वी थॉट दैट ओके फाइन वील गिव दैट पर्टिक्युलर कुजीन एज अ डिफरेंट आइडेंटिटी ठीक है तो वी बॉट बिरयानी इन दैट वे ओके Behrooz Biryani को लेके आए आज के डेट में इट्स वन ऑफ द प्रीमियम बिरयानी ब्रांड्स इन इंडिया ओके इट्स सोल्ड अक्रॉस इन ऑल 15 सिटीज वेर एवर वी आर बेस्ड राइट नाउ इन ऑल आर किचन इज प्रिपेयर्ड ठीक है एंड रिसेंटली बाय एनडीटीवी फूड टाइम्स उसको रैंकिंग भी मिला था ठीक है बेस्ट बिरयानी इन दिल्ली एज सच बट यार वी रैंक थर्ड इन इंडिया इन टर्म्स ऑफ बिरयानी एंड द सेम टेस्ट यू विल फाइंड यू नो विच एवर सिटी यू गो मतलब ऐसा नहीं है कि पुणे में कोई अलग टेस्ट मिल रहा है इफ यू गो टू दिल्ली यू विल फाइंड अ डिफरेंट टेस्ट नो टेस्ट इज सिमिलर ऑल अक्रॉस विच इज वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड इन बिरयानी ओके सो वी डिड दैट व्हेन वी स्टार्टेड ऑफ कोई आइडिया नहीं था कि यार कैसा होगा कैसा बनेगा कैसा जाएगा ये सब कुछ सो बट वी डिड दैट एंड सेल्स बढ़ते गए एंड ऑलमोस्ट 60-70% से सेल बढ़ा ड्यू टू बिरयानी ओके दैट बिरयानी डिड एक्सट्रीमली वेल इन द मार्केट बिकॉज इट हैज इट्स ओन आइडेंटिटी इट हैज इट्स ओन प्रेजेंस इन द मार्केट ओके सो यू नो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड योर कस्टमर ओके इफ यू डोंट अंडरस्टैंड अ कस्टमर एंड इफ यू हैव अ गुड इनोवेटिव आइडिया और गुड यू नो अप्रोच टू सेल समथिंग वो नहीं कर पाओगे आप ठीक है तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि यू नो कस्टमर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है समझना बहुत जरूरी है एंड अकॉर्डिंगली मेक अ बिजनेस प्लान एंड अ स्ट्रैटेजी ठीक है सो स्लोली एंड स्टडीली यू नो वी कीप ब्रिंगिंग इन ब्रांड्स लॉट ऑफ अदर ब्रांड्स लाइक वी बॉट पिज्जा इज लाइक अ वेरी डिफिकल्ट मार्केट टू क्रैक डोमिनोज डोमिनेट करता है वो पर्टिकुलर मार्केट को राइट आज के डेट में सबसे पहले अगर पिज्जा दिमाग में आता है तो क्या आता है डोमिनोज राइट मैं डोमिनोज से ऑर्डर करूंगा डील्स अच्छी मिलेंगी यू नो क्रस्ट उनका अच्छा होता है अलग अलग टाइप के बेसिस मिलते हैं देन फिर पिज्जा हट एंड यू नो अदर ब्रांड्स बट स्लोली एंड स्टडीली द इंडियन मार्केट इज चेंजिंग द कस्टमर्स माइंडसेट अबाउट पिज्जा इज चेंजिंग दे आर ऑल्सो एंटरटेनिंग स्मॉल पिज्जा मेकर्स इज वेल हु आर इन टू दैट मार्केट मतलब ऐसा नहीं है कि हम छोटी मोटी जगहों से पिज्जा नहीं खाते हम खाते हैं
राइट, छोटा, अगर छोटा कोई रेस्टोरेंट भी है और वो अच्छा पिज्जा बना के दे रहा है विद द काइंड ऑफ क्रस्ट यू नीड, यू आर बाइंग दैट, राइट. सो नाउ द माइंडसेट ऑफ द कंज्यूमर्स इज अ लिटिल ओपन, इट इज नॉट वेरी वेरी स्ट्रिंजेंट दैट यार मैं सिर्फ डोमिनोज से ही पिज्जा खाऊंगा या मैं सिर्फ पिज्जा हट से ही पिज्जा खाऊंगा, राइट. सो वी केम अप विद अ पिज्जा का आइडिया, वी डिड n number of things to you know increase sales, like base change करना, कभी toppings change करना, जो innovative stuff हम कर सकते थे in terms of equipments हमने सब कुछ किया, ठीक है. So with Domino's what they do, they actually prepare that pizza with a fresh dough, वो जो बनाते base बनाते वो वहाँ पे ही base बनाते और वो pizza deliver करते हैं उस हिसाब से. But with us it was a little different. हमारे पास जितना भी मैन पावर है हमारे स्टोर में, बिकॉज हमें वो ही लोगों को यूटिलाइज करना था, वो ही किचन में लोगों को यूटिलाइज करना था, हमें अलग से हायर नहीं करने थे लोगों को, राइट. बिकॉज ऑब्वियसली अगर दूसरे लोग हायर करते तो खर्चा भी बढ़ता, स्पेशली आप पिज्जा के लिए किसी को लेके आ रहे हो तो पैसे भी बढ़ेंगे, वैसा हमें नहीं करना था, हमें करंट मैन पावर से पूरा यूटिलाइजेशन करना था. सो व्हाट वी डिड, we bought doughs which were already halfly prepared from the market. Usko sirf heat karna tha in a special kind of equipment, okay. And wo bhi equipment hum leke aaye ki kya chal raha hai, dekhte hain market mein agar aisa koi hum base leke aate hain aur usko garam karna ho to kaise hoga. To wo sari cheeze ki and we were able to prepare that pizza, okay, without any kind of dough making, without any kind of jhanjat, which generally lot of pizza companies get into, fresh dough, ye dough, wo dough, ye base, wo base. To hum wo sare base jo hai fully prepared base bahar se leke aaye, jo jinko sirf garam karna hai aapko aur ban jayega, theek hai. So this was something innovative which we did and our sales actually took up, it went well and even the brand is doing well, we are able to sell our products. Okay. Similarly with other products like Firangi Bake, Sweet Truth, slowly and slowly we bought a lot of innovations. So what is common in this? Can anyone tell me? What is common in this? ये जो भी मैंने आपको पूरा राम कथा सुनाया, ठीक है? इसमें आपको क्या लगता है क्या common है? What is common in this? Yeah. Good afternoon, ma'am. My name is Fakhruddin Badshah and I'm from Indore. Ma'am, the innovation is common. Innovation is common, right? Yes, ma'am. Passion to do something is common, right? Yes, ma'am. Right? So that is all we had. Okay. Please be seated. Thank you. Each one of us who are working in the organization, each one of us, driving a similar kind of vision and thought process, we thought that okay fine, innovation is the major idea, we should just adopt that and we should keep doing that, theek hai, keep changing stuff, keep bringing new stuff for people, then only it would be very attractive for customers, we would actually gain that trust in the customers, right. So this is what we did. So as youngsters what kind of thought process you have while you join an organization? कि यार आपको एक process बता दिया जाए, उसी हिसाब से काम करना हो, या फिर आपके पास कोई ideas हो और वो ideas को कोई सुने? Second one, right? So it happened with me as well. Okay, so when I did my masters and I joined Tech Mahindra after that. So a process driven organization, bada company, 10-15,000 employees, right, bada company, and I joined the recruitment team. I might be around 21-22 years old at that time. Okay, so gai induction hua, very process driven organization, mera subah se leke शाम तक एक ही काम करती थी और कैसे टाइम चला जाता था पता भी नहीं चलता था, ठीक है. बट यस, आई डिड लर्न अ लॉट आउट देयर, बहुत कुछ सीखा, प्रोसेसेस सीखे, इंटरव्यू कैसे लेना है वो सीखे, एक खड़े खड़े पूरा दिन अराउंड 500-600 लोगों को इंटरव्यू करना है वो सीखा, कैंपस में जाके हजार लोगों के इंटरव्यूज कैसे लेने हैं वो सीखा. सो दिस वॉज अगेन अ लर्निंग फॉर मी, but obviously it was a very process driven organization, theek hai. Then
then actually it came in a point that I really felt that I want to learn something. This is fine, I have learnt. So ek startup join kiya. Oh, most of you know Ola Cabs, right? Ola Cabs pata hai. Maine Ola Cabs tab join kiya tha jab Ola ke paas funding aaya tha, theek hai, in 2012 from Tiger's group. That time, you know, they had lot of big expansion plans. So from setting up the office to hiring people, theek hai, to processing salaries, everything is something I actually managed. ठीक है, हर एक चीज. ऐसा नहीं था कि सिर्फ एचआर का ही काम कर रहे हो, उधर आप सारा काम कर रहे हो इन अ स्टार्टअप. यू नो इट्स लाइक मैं ये काम नहीं करूंगा या ये मुझे नहीं आता, वॉज नेवर एन आइडियोलॉजी. विद अस इट वॉज लाइक यू नो करो, भसड़ है, ठीक है, हम सभी को मालूम है मैनेज करना है और कैसे बाहर निकलना है. ठीक है, सो दैट्स हाउ पॉसिबली यू नो आई माई ओवरऑल टाइम स्पेंट इन ओला. ओके, या हो गए, ये बोरिंग हुआ क्या या कुछ? ओके, और एक स्टोरी सुनना है. ओके, सो हैज एनीवन रेड अबाउट नेटफ्लिक्स? नेटफ्लिक्स तो नहीं, रेड स्टोरी, नेटफ्लिक्स का स्टोरी. सो हाउ नेटफ्लिक्स स्टार्टेड, व्हाट वाज द थॉट प्रोसेस ऑफ नेटफ्लिक्स बीइंग स्टार्टेड? किसी ने सुना है? नहीं. ओके, सो पहले ना लाइक यूएस की बात कर रही हूँ, ठीक है. यूएस में ऐसे स्मॉल स्मॉल थिएटर हुआ करते थे जहाँ पे ये जो ऐसे नेटफ्लिक्स सीरीज जैसी बनाई जाती है वैसी वो एंटरटेनमेंट शोज जो होते थे वो थिएटर में बनाए जाते थे. ठीक है, नेटफ्लिक्स जैसा फंडा था ही नहीं, ठीक है, बट दे हैड द राइट्स टू क्रिएट सीरीज लाइक नेटफ्लिक्स. ठीक है, बट ऑब्वियसली व्हेन नेटफ्लिक्स का थॉट प्रोसेस आया तब तक इंटरनेट आ गया था, ठीक है, इनोवेशन आ गया था, राइट. पीपल हैड डेस्कटॉप्स, ठीक है, पीपल हैड इंटरनेट एक्सेस टू डेस्कटॉप्स, पीपल हैड लैपटॉप्स. दो द यू नो फोन वाला जो कॉन्सेप्ट था इतना क्लियर नहीं था बिकॉज स्मार्टफोन्स वर स्टिल इमर्जिंग एट दैट टाइम, राइट. बट ये सारी चीजें आ गई थी ऑलरेडी, राइट. सो देन द फाउंडर ऑफ नेटफ्लिक्स, ओके, he thought that no, I want to build something really innovative wherein people need not go to these entertainment boxes or the theaters, okay, and they can watch the series at their doorstep or at home. theek hai, kuch time pe ye multiplex wagre bhi band ho jayega, theek hai, because we have got so used to Amazon Prime and Netflix. I am very used to it. मैं शायद कोई मूवी हटके देखने जाती हूँ टू सम यू नो टू सम मल्टीप्लेक्स, ओके, इन टूडेज डेट और टू द सिनेमा हॉल. बट नेटफ्लिक्स एंड अमेजॉन प्राइमर इज काइंड ऑफ एडिक्टिव कि यार सीरीज पे सीरीज देख रहे हो, दे आर ब्रिंगिंग इन लॉट ऑफ इंटरेस्टिंग स्टफ विच आइडली यू नो डजेंट रिक्वायर लॉट ऑफ लाइसेंसिंग बिकॉज दीज आर ऑल लीगल ऑन वेब्स. ठीक है, सो the founder thought ki okay, I want to make something innovative, something really innovative that you know log ghar pe sab kuch baith ke dekh le aur unko bahar jane ki zarurat hi na pade. theek hai, then he came up with Netflix. theek hai, within 2 years once Netflix was launched, theek hai, jitne bhi wo entertainment boxes the US mein, there were around 700, okay, in US जाके सिर्फ 60 हो गए. इट किल्ड इट एंड इट किल्ड द बिजनेस. अभी तो कुछ बचे भी नहीं है, ठीक है, बट वो टाइम पे उन्होंने वो पूरा खत्म कर दिया मार्केट. ठीक है, सो दैट्स हाउ यू नो इनोवेशन एक्चुअली हेल्प्ड एवरीथिंग एंड मेड थिंग्स बेटर. आई डोंट नो इट्स फॉर बेटर और नॉट, बट कुछ लोगों के पास एक विजन था कुछ चीजों का, एक ऑसम विजन था, एक ऑसम थॉट प्रोसेस था ड्यू टू विच दे वर एबल टू यू नो बिल्ड यू नो ऑल दीज थिंग्स वट एवर वी हैव लाइक नेटफ्लिक्स है, देन वी हैव अमेजॉन प्राइम विच एनी वेज कॉपीड नेटफ्लिक्स बट वी स्टिल हैव अमेजॉन प्राइम. अमेजॉन है, देन वी हैड फ्लिपकार्ट, राइट, देन फ्लिपकार्ट के बाद स्नैपडील आया मार्केट में. सो दैट इज ऑफ ई कॉमर्स केम इन एंड इट बूम्ड. इन ट्रांसपोर्टेशन वी हैड ऊबर अर्लियर, ऊबर वॉज नॉट इन इंडिया,
Ola was the first company who was into transportation, into taxi services, though Meru was also there, but Meru had a very different concept of transportation. Unki khud ki gaadiyan thi, wo khud ki gaadiyan manage karte the, khud ke drivers the, right? But aisa koi thought process leke aana hai jahan pe drivers ki bhi zarurat nahi hai, gaadi ki bhi zarurat nahi hai. Gaadi aap attach karo aur apna business chalao, apna dhanda chalao, right? So that was the thought process what bring in Ola as well. And aaj ke date mein Ola did brilliant in terms of transportation, creating that mode. Okay, and had anyone thought in 2012 2011 ki yaar ऐसा भी होगा वेरिन हमें गाड़ी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी? ठीक है. सो व्हेन आई यूज्ड टू टॉक टू भवेश, सो आई हैड वर्कड विद हिम वेरी क्लोजली. इज द फाउंडर ऑफ ओला कैब्स. सो आई यूज्ड टू रिपोर्ट इन टू हिम एंड आई हैव वर्कड विद हिम वेरी क्लोजली. सो आई आस्क्ड हिम वन डे, यू नो, व्हाट वॉज द थॉट प्रोसेस, यू नो, आपने ऐसा क्या सोचा और आपने क्यों ओला कैब्स चालू किया, व्हाट इज द विजन बिहाइंड इट. सो व्हाट ही टोल्ड मी वॉज दैट हमें गाड़ी की जरूरत क्यों है, वाई डू वी नीड अ व्हीकल. व्हीकल अगर आप लोगे फॉर इंस्टेंस आज के डेट में, तो आपको खर्चा करना पड़ेगा, 4-5 लाख तो खर्चा करना ही पड़ेगा. ठीक है, फिर उसके बाद गाड़ी का मेंटेनेंस, पेट्रोल, फिर खुद चलाओ, इतना ट्रैफिक होता है. ठीक है, ये सारी चीजें. ठीक है, बट अगर आपके पास ऐप है, ठीक है, और आपके पास 10-12 ऑप्शन है, कैटेगरीज है, where in you have Ola Share, you have Ola Mini, you have Ola Micro, you know, Ola Outstation, everything is there on the app. आपको गाड़ी की क्यों जरूरत है, right? So that was the thought process, that was an idea. Similarly, we have more than thousands of people like you, guys like you, who have such thought processes, like you know, ideas like this, that you know they want to, they have some idea, but शायद कभी implement ना कर पाते हो, या कभी सोच नहीं पाते हो, बिकॉज पॉसिबली वैसी मेंटरशिप ना हो, या यू नो वैसा कोई सपोर्ट ना हो. सो वी हैव लॉट ऑफ सच गाइज इन इंडिया. ठीक है, नाउअडेज इवन गवर्नमेंट इज प्रमोटिंग अ लॉट, लाइक स्टार्टअप्स को लेके, एंटरप्रेनरशिप को लेके, दे आर प्रमोटिंग अ लॉट. ठीक है, सो यू गाइज आर लाइक इंडियाज फ्यूचर लीडर्स देखा जाए तो, राइट? सो यू आर द वन हु वुड बी डूइंग अ लॉट गोइंग अहेड, एंड यू गाइज वुड बी बिल्डिंग and doing a lot for your careers, right? So yes, you know, that's how I would like to end it. You know, these few things are the key. You know, like possibly understand yourself, understand your passion. You know, have faith in yourself, in whatever you are doing, theek hai? And have faith in your mentors, whatever they are telling you. Have patience while you get into your internship. Take your internship as learning, that you know, with everything, whatever you do in the internship or whatever process or whatever, you know, experiences you have in the institute or colleges, you know, take it as a learning ki yaar mujhe kahin na kahin life mein kuch kaam aayega, right? If you have that burden that your parents are not connecting with you, don't get irritated with the fact. Give them time, you know, they would understand. And nowadays with you know, e-commerce booming in, so many e-learning things or opportunities what we have on internet, I believe, you know, even parents are cool enough. Aaj ke parents bahut cool ho gaye ye sari cheezon ko leke. So, you know, they'll definitely understand, but you please hold your patience and do well. So, thank you so much. There are a lot of questions. Okay, I thought interesting nahi tha, so gaye. Good afternoon, ma'am. Haan. My name is Nakul Upadhyay and I'm from Indore, MP. Ma'am, my question to you is that when you have the level of thinking that you want to satisfy your customer, they are God to you. So how you transfer this energy in whole of your working staff? Employees. But, yes, employees. Okay. Same level of customer value for customer. I'll tell you. Very good question. So please be seated, please be seated. Okay, so you know, lot of companies you know face challenges in having a value system in the organization, okay, and inculcating those values in the organization is very important. Matlab tumne vision bana liya, tumne mission bana liya, tumne values bana li, theek hai, but tum wo
एम्प्लॉयज़ को समझा ही नहीं पा रहे हो या एम्प्लॉयज़ वो इनकलकेट ही नहीं कर पा रहे, वो इट्स वेरी डिफिकल्ट. आई गिव यू एन एग्जाम्पल वॉट वी डू एट फासोस. ओके, बिकॉज आई वॉज एक्चुअली पार्ट ऑफ द मिशन ऑफ वैल्यू क्रिएशन. ओके, वॉट वी डिड, सो वी क्रिएटेड मिशन, विजन एंड वैल्यूज टिल 2020. वैल्यूज रिमेन सेम, बट मिशन विजन हमने 2020 तक का बना लिया है. ठीक है, सो वी हैव फाइव कोर वैल्यूज. ओके, फर्स्ट ऑफ द कोर, वन मेजर कोर वैल्यू इज बीइंग क्रेजी अबाउट कस्टमर एक्सपीरियंस. दैट इज वन ऑफ अ कोर वैल्यू. सारे एम्प्लॉयज कनेक्ट कर पाएंगे बिकॉज हम सब कस्टमर के लिए काम करते हैं, राइट? तो हमने वैसे ही वैल्यूज बनाए जो कस्टमर हम एम्प्लॉयज को समझा पाए. सो फर्स्ट इज क्रेजी अबाउट कस्टमर एक्सपीरियंस. सेकेंड इज ओनरशिप. ठीक है, ओनरशिप ऑफ रिजल्ट्स. लाइक वॉट एवर यू डू, प्लीज टेक द ओनरशिप ऑफ डूइंग इट. यू आर डूइंग इट फॉर योर कंपनी. ट्रीट इट लाइक योर कंपनी एंड यू आर डूइंग इट. ठीक है, देन थर्ड इज इनोवेशन एंड चैलेंज द स्टेटस को. ठीक है, कीप इनोवेटिंग, कीप डूइंग न्यू स्टफ, कीप ब्रिंगिंग इन न्यू स्टफ. योर आइडियाज वुड ऑलवेज बी अप्रिशिएटेड इन द ऑर्गेनाइजेशन. अगर तुम्हारे पास आइडिया है, आके बोलो अच्छा लगा तो हम इम्प्लीमेंट करेंगे. ठीक है, मेक एवरी पेनी काउंट. हर एक रुपया इम्पॉर्टेंट है. हम लोग ठीक है, हम लोग अच्छा कर रहे हैं, हम थोड़ा बहुत पैसा भी बना रहे हैं, बट स्टिल वी आर स्टिल नॉट देयर. हमको वहां पे जाना है और एक एक रुपया इम्पॉर्टेंट है. हर एक किचन को हमें प्रॉफिटेबल बनाना है. ठीक है, सो एवरी पेनी काउंट. ओके, एंड केयर, लव एंड डेवलप पीपल. ठीक है, वी एज अ ऑर्गेनाइजेशन वी एंश्योर दैट वी लव यू, वी केयर फॉर यू एंड वील एंश्योर दैट यू डेवलप इन द कंपनी. ठीक है, सो दिस इज हाउ वी क्रिएटेड अ वैल्यू सिस्टम. एंड हर एक बंदा कंपनी में किसी को भी जाके पूछोगे कि वैल्यूज क्या है कंपनी के, हर एक बंदा बता पाएगा. ठीक है, एवरी स्टोर वी हैव वैल्यूज का पोस्टर. हमारा इंडक्शन सेशन जो होता है वो पूरा वैल्यूज को लेके होता है. ठीक है, देन हमारा जो परफॉर्मेंस अप्रेजल्स होते हैं या हमारे जो KRAs होते हैं, ठीक है, वो पूरा हम वैल्यूज को लेके करते हैं. तो ईच एंड एवरी थिंग इज इंटरकनेक्टेड टू वैल्यूज. दैट्स हाउ वी बिल्ट इट एंड दिस वी आइडली टुक इट फ्रॉम टुक नॉट एग्जैक्टली टुक इट बट वी गॉट इंस्पायर्ड फ्रॉम नेटफ्लिक्स. नेटफ्लिक्स का अगर आप बुक पढ़ोगे तो यू नो दे हैव अ यू नो वेरी गुड वैल्यू सिस्टम. ठीक है, सो उसमें आपको पता चलेगा कि हाउ दे एक्चुअली बिल्ट द ऑर्गेनाइजेशन थ्रू द वैल्यू सिस्टम. या गुड आफ्टरनून मैम. या सॉरी, नेम इज तान्या विजयवर्गीय एंड आई वांट टू आस्क दैट व्हाट आर द इंपैक्ट्स फासो हैज बीन फेसिंग बिकॉज ऑफ देयर कॉम्पिटिशन. ओके फाइन. सो yeah, so if you talk about competition, you know the kind of competition we have from different you can say in different restaurants, matlab yeah different cuisines dekha jaye to, but there is no one like Fasos idly who is in cloud kitchen in India and who is doing n number of products in a cloud kitchen in only delivery environment. So yes, we have major problems in terms of deliveries because हमारे भी delivery boy है, right? तो Swiggy, Zomato, Foodpanda इन सबके आने की वजह से you know we have a challenge in terms of attrition and maintaining those people. So that's the kind of major challenge we have. या फिर food एक ऐसी चीज़ है ना, आप compulsive लोगों पर नहीं कर सकते. ठीक है, I have a taste. अगर मैंने आज wrap खाया है तो मैं अगले 3-4 दिन रैप नहीं खाऊंगी, मतलब मैं कुछ और खाना पसंद करूंगी. सबके टेस्ट बर्ड्स होते हैं, राइट? सो वी कैन नॉट फोर्स फूड ऑन पीपल बट वी कैन गेट वैरायटी. दैट इज व्हाट वी डिड, लाइक गेटिंग सो मेनी ब्रांड्स, वी गॉट वैरायटी फॉर पीपल सो दैट दे कम बैक टू अस ऑलवेज. बट येस, इन टर्म्स ऑफ रिटेंशन वी फेस सर्टन चैलेंजेस विद यू नो द कॉम्पिटिटर्स कमिंग इन एंड दे आर इन टू अ वेरी डिफरेंट बिजनेस आइडिया. देयर मार्जिन आर डिफरेंट, आर मार्जिन आर डिफरेंट, दे चार्जेस कमीशंस. ठीक है, सो दैट्स अ काइंड ऑफ थ्रेट व्हाट वी हैव, और एल्स इट्स फाइन. थैंक यू मैम. या एनीवन, वी हैड हैंड्स आउट हियर.
क्या हो गया, शायद क्वेश्चन सेम ही था. ओके फाइन, एनीथिंग आई कैन यू नो हेल्प यू आउट विद. कूल देन, होप आई वॉज इन बोरिंग एंड होप आई मेड इट इंटरक्टिव. Hope I was able to share or connect well in terms of my experiences. I'm not a very good speaker, so whenever I go to campus also, you know, मैं बोलती हूँ थोड़ा बहुत और बाद में मैं दे देती हूँ किसी को. यार मुझे ज्ञान देना अच्छा नहीं लगता है, वो बहुत ही boring काम है. Seriously, like stories, worries is fine, you know, it's more about sharing. ज्ञान किसी को नहीं दे सकते आप, सब सही है, दिमाग से सबको पता है क्या क्या करना है, कौन कैसा जाना चाहेगा, but ज्ञान देना इज नॉट माई कप ऑफ टी. बट एनीवेज, थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग मी. थैंक यू सो मच मैम फॉर शेयरिंग योर नॉलेज एंड एक्सपीरियंस विद अस. आई एम श्योर द बैच हैज लर्न अ लॉट. थैंक यू वंस अगेन. नाउ इट्स टाइम फॉर लंच ब्रेक. बी बैक सून.